आपको कितने सेकंड लगे? अच्छे से करो इसको, देखो। चलो दोनों रेस लगाओ, 1 2 3 गो। नहीं मेरे को नहीं रुकना, तू आएगा। नहीं तू सेंटर में चल भाई। तू मेरे को देगा, मैं उसको अरे रुक जाओ उधर। ये कहाँ से? चलो भाई, फर्स्ट लाइन है। वेरी गुड, वेरी गुड। गोल करो, गोल। लेके आ बेटा। मैं तेरा गोल नहीं होने दूंगी, गोल नहीं होने। पकड़ो। वेरी गुड, वेरी गुड। लेके आओ बेटे, लेके आओ। गोल कर। वेरी गुड, गुड। राज बॉल लेके आ अपनी, गोल कर। अद्विक लेके आ। वेरी गुड, गोल करो। लेके आओ जल्दी, डरना नहीं है। मेरे से बॉल बचा के लेके जाना। वेरी गुड आराध्या, शैतान। अरे वेरी गुड।
फ्रांस बाहर नहीं लगानी, गोल करना है। आराध्या कितनी चालाक बनती हुई, मैंने आराध्या का गोल नहीं होने दिया। अद्विक लेकिन आगे निकल गया। फ्रांस लेके चलो, लेके आओ बेटा। फ्रांस बाजी मारते हुए अद्विक अपना गोल करते हुए, लेकिन मैम इसका गोल होने नहीं देगी। आराध्या, फ्रांस की बॉल, आराध्या गोल करते हुए। अद्विक, अरे वाह, लेकिन गोल नहीं हुआ। कौन गिर दिया आपने? कौन गिर गया? आपका गोल नहीं। लेके आओ बच्चे, लेके आओ। लेके आओ, लेके आओ, वेरी गुड। तीनों एक साथ। लेके आओ, लेके आओ। गोल बचा के, मैम से बचा के गोल करना है, बॉल को लेके नहीं उड़ना। वेरी गुड अद्विक। फ्रांस, वेरी गुड। अरे वाह, शैतान बच्चे। अभी क्यों नहीं आया आज? अभी क्यों नहीं आया? ओके, आया नहीं वापस नानी के घर से? कोई बात नहीं। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, खड़ा हो। आराध्या की बॉल पकड़ेंगे अब, वो उड़ गई। चलो चलो चलो, वेरी गुड। ये फ्रांस गोल करते हुए, वाह, अद्विक का गोल बच गया। ये आराध्या गोल करते हुए, वेरी गुड आराध्या, वेरी गुड, वेल डन। गोल करे, गोल नहीं किया आपने। फ्रांस अपनी बॉल लेते हुए वापस।